अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो हम लोग तीसरी डॉल देखिए। हाँ जी, हमारे इलाके में बहुत शदीद बारिश हो रही है। आई थिंक कराची में, सॉरी आई मीन कराची में। हाँ, ये बहुत मूसलाधार बारिश हो रही है और आज तकरीबन 5 व 6 दिन है जो बारिश थमी नहीं है। और ये हमारे घर के साथ शरीफे का दरख्त, अभी शरीफा आपको नज़र आ रहा होगा, ये रहा। और ये नारियल का, ये नारियल। गाँव बनेंगे इतनी सारी, अल्लाह पाक सबको पानी कबूल करे।